हेलो दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। हमारे चैनल का नाम मिस्टर मेडिको है और आज हम ऑक्सीजन सप्लाई जो सेंट्रल सप्लाई होती है उसके बारे में थोड़ा सा जानकारी देना चाह रहे हैं कि किस तरह हम सारे पोर्ट्स को कनेक्शन करेंगे और उसको रिमूव करेंगे। तो दोस्तों चलते हैं हम इस पैनल के बोर्ड पे। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये फ्लो मीटर लगा हुआ है, ऑक्सीजन फ्लो मीटर। हम देखे हैं कि कई स्टाफ जो है कि इसको जो है ऐसे ही छोड़ देते हैं बिना लगाए हुए, और कभी कभी ये नीचे गिर जाता है और गिरने के बाद ये टूट जाता है। दोस्तों हम इसको लगाने का तरीका, इसको लगा के इसमें पुश कर देते हैं। पुश कर देने के बाद ये सेट हो जाता है, जो निकलता नहीं है। इसके बाद ये भी देखा गया है कि दोस्तों निकालने का लोगों को तरीका नहीं होता, इसको खींचते रहते हैं। हालांकि ये खींचना नहीं होता है, इसको निकालने के लिए यहाँ पे उसके चारों तरफ राउंड क्लिप होती है, उस क्लिप को प्रेस करते हैं। प्रेस करने के बाद और एक हाथ से इसको पकड़े रहेंगे, ये अपने आप निकल जाएगा। फिर उसको हम पुश कर देंगे, फिर ये अपने आप बैठ जाएगा। ये करने के बाद दोस्तों अब हम चलते हैं दूसरा। ये वेंटिलेटर की ट्यूबिंग है, ये वेंटिलेटर की ट्यूबिंग है। इसमें जस्ट ऐसे लगा के लोग छोड़ देते हैं और ये गिर जाता है और इसके प्रोब जो है कि बिल्कुल ख़राब हो जाते हैं। तो इसलिए हम चाहेंगे कि आप इसे पुश करके इसमें सेट करके रखें ताकि ये गिरे ना। और निकालने के लिए जस्ट उसी तरह एक प्रक्रिया है। चारों तरफ एक राउंड क्लिप होती है, उस क्लिप को आप पुश करेंगे और एक हाथ से ट्यूब को होल्ड किए रहेंगे ताकि ये गिरे तो उसका प्रोब ना टूटे। तो इसको गिरने नहीं देना है दोस्तों। तो फिर इसको हम क्लिप को दबाएंगे और इसको अपने हाथ में हम ले लेंगे जो है, तो ये गिरेगा तो बचा रहेगा सही। तीसरा मेडिकल एयर है, इसमें आप देख सकते हैं ये भी जस्ट उसी तरह है। मेडिकल एयर में एक क्लिप की पहचान है कि इसके अंदर एक छोटी सी गोल सी पिन होती है जो मेडिकल एयर में बनी होती है क्लिप में। तो इसको जब हम लगाते हैं तो वो क्लिप जो है कि नीचे होती है और इसको भी हम अच्छे से प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद ये सेट हो गया। और इसको भी निकालने के लिए राउंड क्लिप होती है, उस क्लिप को हम पुश करेंगे तो ये निकल के बाहर आ जाएगा जो है। इसको भी हम हाथ से होल्ड किए रहेंगे ताकि ये गिरे ना और इसका ये जो है प्रोब जो है ख़राब ना हो जो है। चौथा आप देख सकते हैं, इसमें वैक्यूम का जो है कि प्रोब लगा हुआ है, सेम उसी तरह। खैर ये ज़मीन पे गिरेगा तो नहीं, लेकिन निकालने और लगाने का प्रक्रिया सेम उसी तरह है जो है। सेम आप राउंड क्लिप को पुश करेंगे और इसे निकालेंगे और लगा देंगे। इसको करने के लिए ये सारा हमने सेट कर रखा है। आप ऊपर की तरफ देखें दोस्तों, तो यहाँ पे सबके लिए रेगुलेटर लगा हुआ है, ऑक्सीजन ऑन ऑफ, एंड 2 ऑक्सीजन के लिए दिए हुए हैं, एक वेंटिलेटर के लिए और दूसरा जो है के लिए, और दूसरा जो है फ्लो मीटर के लिए, और तीसरा आप देख सकते हैं ये मेडिकल एयर है, इसको जो है कि हमने ऑन कर दिया। और जो है चौथा ये वैक्यूम की पाइपलाइन है। ये पाइपलाइन पे आप देख रहे हैं वो वहाँ पे एरो का निशान बना हुआ है, जो इस साइड के तरफ जो है कि सारी जो है कि एयर और ऑक्सीजन आ रही है। और दोस्तों जब हमारा यूज ना हो ऑक्सीजन, एयर, वैक्यूम का, तो हम इस रेगुलेटर को हमेशा ऑफ मोड में रखते हैं, इसलिए ताकि हमारी ऑक्सीजन जो है इससे लीक होके बाहर न जो है कि रिसाव हो, जिससे मेडिकल गैस नुकसान ना हो। और दूसरा ये एयर और वैक्यूम का इसलिए हम जो है कि बंद करके रखें ताकि अगर इधर से रिसाव होता है तो हमारे सेंट्रल सप्लाई में जो एयर मोटर चलती है वो मोटर से बिजली का कंजम्पशन बढ़ जाएगा, क्योंकि जितना रिसाव होगा उतना मोटर वो रनिंग करती रहेगी। इसलिए हम इसकी भी लाइन को ऑफ करके रखेंगे और ऑक्सीजन की भी लाइन को ऑफ करके रखेंगे, जिससे जो है कि हमारा ऑक्सीजन और बिजली का कंजम्पशन दोनों जो है कि कंट्रोल में रहे। दोस्तों अब हम नेक्स्ट टाइम और भी वीडियो बनाते रहेंगे, इसलिए दोस्तों आप लोगों से अनुरोध करते हैं कि हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करते रहें। धन्यवाद।